बहुजनांचे नेते भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र राज्य प्रवक्ते आमदार गोपीचंद पडळकर साहेबांना वाढदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा शुभेच्छुक आमदार गोपीचंद पडळकर साहेब युवा मंच रायगड इतिहासातील अनेक घटनांचे दाखले देत महारिजात शौर्यवान असल्याचं डॉ बाबासाहेब आंबेडकरांनी स्वातंत्र्यपूर्व काळात ब्रिटिशांना पटवून दिलं होतं प्रामाणिक विनम्र आणि स्वाभिमानाचा महार जातीचा गौरवशाली इतिहास आहे याची दखल घेत ब्रिटिशांनी द्वितीय विश्वबुद्धाच्या अनुषंगानं सैन्यबल वाढावं या हेतूनं एक ऑक्टोंबर एकोणीसशे एक्केचाळीस रोजी महार रेजिमेंटची स्थापना करून वंचित असलेल्या महार जातीतील शूरवीरांना त्यांच्यातील शौर्य दाखवण्याची संधी दिली याच्या स्मरणार्थ दरवर्षी भारतभर महार रेजिमेंट स्थापना दिवस साजरा केला जातोय बुलढाण्यात देखील चौऱ्याऐंशी वा महार बटालियन वर्धापन दिन साजरा केला जातोय बुलढाणा जिल्ह्यातील महार बटालियनमध्ये कर्तव्यावर असलेल्या माजी सैनिकांनी शहीद स्मारकावर जाऊन मानवंदना देत बुलढाणा शहरात भव्य अशी मिरवणूक काढण्यात आली या कार्यक्रमाला रक्षा विश्लेषक मेजर जनरल संजय सिंह मेस्टन सुभेदार मेजर रामभाऊ इंगळे हे प्रामुख्यानं उपस्थित होते या कार्यक्रमाचं आयोजन यशासिद्धी सैनिक संघानं केलं होतं महा रेजिमेंट का, का आज रेजिंग डे है और मेरे को फख्र है और मेरे जवानों पे और फैमिलीज पे और खासकर वेटर इंग्लिश साहब जो 98 एट ईयर्स के हैं ये देखिए है। ये, ये इंग्लिश साहब है 98 एट ईयर्स के और मैंने इनसे एक ही सवाल पूछा लड़ाई के लिए तैयार इन्होंने बोला तैयार पीछे नहीं हटना है 98 एट उमर के एक वेटरन साहब का जोश देखिए अभी मेरे को ये खुशी है कि आज हम यहाँ खड़े हुए हैं बाबा भीमराव अंबेडकर साहब के स्टैचू के पास ये वो शख्स हैं डॉक्टर साहब जिन्होंने महार रेजिमेंट वापस खड़ी की थी 1941 में इन्होंने लड़ाई की हमारे लिए और यही महार शिवाजी के टाइम में लड़ते थे उसके बाद अंग्रेज़ों ने रिक्रूटमेंट बंद कर दी थी लेकिन बाबा साहब हमारी जवानों के लिए लड़े और आज महार रेजिमेंट में मेरे को भी फख्र गए कि मैं इसी महार रेजिमेंट में कमीशन हुआ था और मेरे जो जवान हैं इतने तगड़े हैं कि आज महार रेजिमेंट पूरे देश में मैं बोलूँगा सबसे माहिर रेजिमेंट है और लड़ाई में हमने बहुत ही अच्छे काम किए हुए हैं और जहाँ तक रेजिंग डे का सवाल है सबसे जरूरी चीज़ ये है कि आज ये पलटन और खासकर आपने अभी पूछा बुलदाना ये जो हमारी रेजिमेंट है यहाँ पर जो जवानों का एक एकता है एक इनका जो सपोर्ट है आपने खुद देख लिया है कि कितने जोश और होश के साथ इन्होंने ये आयोजित किया है बुलदाना में जबकि यहाँ पर कोई मिलिट्री कैंटोनमेंट नहीं है उसके बावजूद और पूरे महाराष्ट्र से जवान आए हैं और फैमिलीज आई हैं रात को आज भी आ रहे थे तो इनका जो जोश है ये दिखाता है कि भी डॉक्टर भीमराव बा अम्बेडकर जी के लिए कितने ये लोग मतलब जो उन्होंने हमें रेस किया था आज उनकी आत्मा को शांति होती होगी कि ये जवान उनके चिराग हैं जो आज खड़े हुए हैं उनके सामने और आज सबसे खुशी की बात है हम यहीं खड़े हुए हैं